table for two, please. Thank you. Oh, Hey, what happened? तुम्हारा मुंह क्यों खराब है? तुम ये बताओ, मिशन वगैरह हंसेगी तो क्या? कम वक्त दुनिया के किस्से काम की बात नहीं, मोहब्बत की जगह ही का छोड़ते हैं। हेलो। यहाँ बैठ के मेरा दम घुट रहा है। काश कोई मुझे बाहर की दुनिया धूप खुली हवा में ले जाता। आपको बहुत तकलीफ हो रही है? डोंट वरी, मेरी फ्रेंड आ रही है, वो मेडिकल कॉलेज में जॉइन है, वो आपका पूरा चेकअप करेगी। लेकिन आपको मेरी कितनी फिक्र है? जी नहीं, आपको हर बात पे आइडियाज क्यों आते हैं? उसको एक प्रोजेक्ट के लिए टूटा फूटा सब्जेक्ट चाहिए था, इसलिए मैंने उसको बुला लिया। वो आपको चेकअप कर लेगी, और मैं यहाँ ये बताने आई हूँ कि वो बस आती ही होगी। मेरा जी, प्लीज मेरा नाम मत लीजिए आप, ये मुझे कितनी बार कहना पड़ेगा आपको? हीरो, चेकअप होगा ना, सबको पता चल जाएगा कि कोई चोट वोट नहीं लगी है, ड्रामा कर रहे हो। वो अगर तुम नहीं बताते तो मुझे पता ही नहीं लगता। सी मैं वाओ, सी ऐसे प्लान बनाएगा तो कैसे चलेगा? आप नमूना आपके सामने है। इसको समझ में नहीं आता कि जोया बहुत ही इंटेलिजेंट है, उसकी बात सुने बस अपना ही कुछ ना कुछ करता और मेरा रहता इतने भी इनोसेंट नहीं है कि वो उसे फंसाए। है। मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कुछ ज्यादा ही कॉन्फिडेंस लोगों को। प्लीज आप भी बताइए सर, आपका कॉन्फिडेंस तो मैं देख लिया, जैसे आपने रुमाल अरे लगाया। तुम मैजिक देख ही नहीं पाए थे, वो भी मैजिक था ये। क्या था? Wow, कि मैजिक में भी कुछ फिर से Magic कैसे ऐसे चला गया कि पता ही नहीं लगा, वो भी मैजिक था। Oh, really? सो मैजिक के अंदर भी मैजिक। ओके Okay. ओके तुम्हारे लेवल से थोड़ा बाहर। या नहीं यार, हैदर से अपना टैबलेट तो सही हुआ नहीं। मुझे नहीं लगता उसका प्लान सक्सेसफुल होगा, क्योंकि जोया को हमेशा ये लगता है कि दुनिया का हर काम वही कर सकती है। अरे मैं शुरू से प्लानर हूँ। मैं आज से 5 साल से प्लानिंग करता आया हूँ। पिछले शो में प्लानिंग कर रहा था और इस शो में प्लानिंग ही कर रहा हूँ। Oh my तो मैं God. प्लानर ही हूँ। ये छोटे मोटे काम मैं नहीं करता, ये टैबलेट ठीक करना और एक्चुअली हाँ, ये जो उनका नाटक है मुझे तो सच्ची लग रहा है, बट जब पता चलेगा ना, आई स्वेयर हैदर, मतलब हमारा पूरा खानदान मिलके जो पिटाई करेगा ना हैदर की। नहीं, जोया हैदर के साथ है। मैं बिजनेस पार्टनर हूँ। हेलो, तुम दोनों एक पता तरफ नहीं है, हो, पूरा तुमको घर बताओ एक कोई तरफ कि है। मैं बिजनेस पार्टनर हूँ। पार्टनर हो ना, मेरे अब्बू तो मैन है। हाँ, अरे हेलो, तुम्हें मेरा बिजनेस पता नहीं है? न्यूयॉर्क Oh में my कितना God, बड़ा ईगो हुआ है। क्लैशेस। हाँ। ईगो क्लैश हो रहा है अभी दोनों में। नहीं, ये तो मुझे बहुत ही ज्यादा मेरे जैसा लग रहा है। नो मतलब क्योंकि बहुत लाइवली है। अगर दिमाग की बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, मेरा। Right, really. और उसके बाद बाकी ठीक है, सुन लेता है मेरी बातें, मैं इसकी सुन लेती हूँ, तो मतलब आई एम एंजॉयिंग हिज। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, पसंद की बात नहीं है। अभी तो बस खाली उसके फेस पे बस एक स्माइल लाने की कोशिश कर रहा है हैदर। तो अभी जोया और हैदर का फोकस सिर्फ यहीं पे है कि मतलब हुमैरा जिस फेस से गुजर रही है वो मतलब उससे बाहर निकले और स्माइल करें। से मैं ना एक्चुअली जोया फारूकी जो कैरेक्टर है ना, बहुत ही ज़्यादा ग्रेट है यार। मतलब अपनी लाइफ में जितनी मर्जी प्रॉब्लम हो, किसी की प्रॉब्लम दूर करने के लिए ना अपनी हर प्रॉब्लम भूल के उसको सॉल्व करने के लिए लग जाती है। तो अभी भी राइट नाउ इतना कुछ फेस कर रही हूँ मैं, घर वाले मुझे इतना परेशान कर रहे हैं, पुप्पी को परेशान कर रहे हैं, लेकिन फिर भी व्हेन इट कम्स टू हुमैरा मुझे ऐसा लगता है कि कोई बात नहीं, मेरी प्रॉब्लम्स गई भाड़ में, मैं इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करती हूँ। सो मैं आई जस्ट कांट हेल्प इट यार, जोया है ही इतनी अच्छी। हाँ, है ही बहुत अच्छी यार, ग्रेट है। टॉप। बाकी बहन तो मेरी ही है ना। या See? ओके, अभी तो ये आपको आने वाले एपिसोड्स में पता चलेगा, जानने के लिए देखते रहिए। ये कबूल है मंडे टू फ्राइडे at 9:30 ZTV। जी टीवी। बॉलीवुड एंड ग्लैमर के सभी व्यूअर्स को हमारी तरफ से मैरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर। एंजॉय एंजॉय एंजॉय।